الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا رب الحسين بحق الحسين عشوِ صدر الحسین بے ظہور الحجت دعائیں دی قبولیت واسطے سارے مل کے صلوات کرو نعرہ تکبیر اللہ اکبر سارے بولو یک زبان ہو کے بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد بر محمد و علیہ بلندر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی انتا بمنزلت کعبہ صلوات مل کے کھل چہرے نال خاندان تطہیر میں بزرگان ملت معزز سامعین دے سامنے نبیان دے سلطان دا ایک فرمان تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا کائنات دے سب تو وڈے رسول دا فرمانے یا میں انج آکھ دینا وجہ تخلیق کائنات دا فرمان اے علی اس امت وچ صرف تو اے جڑا کعبے دی منزل تے کعبہ دمین اعلیٰ کعبہ دمین عرفہ کعبہ دمین عظمت والا کعبہ دیکھ میں نے اپنی جا تو حرکت نہ کرنا لا اپنی جا تو حرکت نہ کرنا لا جو دنیا دے مسلمانت واجبے کعبے کل جا کے کعبے دا طواف کرن ایویں اللہ دی کائنات وچ فضیلتاں تے واجب علی کو آ کے علی دا طواف کرن فضیلت فضیلت بندی تائیں فضیلت فضیلت رہندی تائیں جے میرے مرشد علی دا طواف کرے میں نہیں پیادا پیراواں دا امام شافی پیادا ہے دشمناں بغض تو محباں ڈر تو دعاں گھراں علی علیہ السلام دے فضائل چھپائے دشمناں بغض تو چھپائے محباں ڈر تو چھپائے شافی پیادے دوہاں دے چھپاون دے باوجود اے ہو ہی نہیں سکدا کسے جا تے کوئی گل فضیلت دی ہووے تے علی دا ناں نہ آوے حیدری نبیان دے سلطان دا فرمان النظر علی کعبۃ عبادت ترجمہ کعبے دی زیارت عبادت دوجا فرمان بادشاہ دا النظر علی مصحف عبادت قرآن دی زیارت عبادت تریجا فرمان شہنشاہ دا النظر علی وجہ علی عبادت علی مشکل کشا مولا دے چہرے دی زیارت عبادت کعبے دی زیارت عبادت قرآن دی زیارت عبادت میرے مولا دے چہرے دی زیارت عبادت لیکن فرق کیا ہے کعبے دی زیارت عبادت زیارت کرن آئے دی شکل پاک کعبے دی زیارت عبادت زیارت کرن آئے دی شکل پاک قرآن دی زیارت عبادت زیارت کرن آئے دا عقل پاک علی دی زیارت عبادت زیارت کرن آئے دی نسل پاک حیدری زندگی دراز ہون ایک بندہ میرے بادشاہ دے سامنے آیا ہے یا علی خلق اول کون ہے میرے مرشد فرمایا تیرے نزدیک خلق اول کون ہے آدھے میرے نزدیک خلق اول حضرت آدم علیہ السلام ایدی زبان تو لفظ آدم نے کیا ہے تبسم میرے مولا دے چہرہ اقدس دا طواف کیتا ہے
कायनात दे अमीर दी जबान तो लफ्ज इंज निकले जिवे पहाड़ तो पानी लहंदा है। हकीम दा कोई फेल हिकमत तो खाली नहीं होंदा। मेरे मौला मुस्कराए, अल्लाह दे इस जहान च अली अमीर अल मोमिनीन ओ हस्ती है जै ना दुनिया मंगी है ना आखरत मंगी है। जड़े जहन बेदार हैं, जै ना दुनिया मंगी है ना आखरत मंगी है। दुनिया क्यों नहीं मंगी, आखरत क्यों नहीं मंगी? दुनिया अली इस वास्ते नहीं मंगी, सारी दी सारी दुनिया अली दे म्यार तो पस्त है। जिथे पींगे च खेडन आले बच्चे तकदीरे इलाही नाल खेडन, वो इस दुनिया ने की समझदा है? दुनिया अली इस वास्ते नहीं मंगी, सारी दुनिया मेरे मौला दे म्यार तो पस्ते। आखरत इस वास्ते नहीं मंगी, आखरत सारी दी सारी अली दी कुव्वत खरीद दे अंदर है। दाड़ियाँ जिंदगी दराज होवे, आबाद सलामत होवो। 73 फिरके मुसलमान दे, किसे फिरके दे, किसे मौलवी तो पूछो आखरत इच क्या है, जवाब मिलदा है जन्नत। तवज्जो, जवाब मिलदा है जन्नत। जन्नत का मालिक कलाम मुकद्दस से तारुफ करवाया है, तिल का जन्नत उल्लती नूरा सुमिन इबादना मन का न तकिया। ए दुनिया लियो सुन लो, जन्नत ओ है जड़ी विरासत च मिलनी है, मिलनी उन्होंने जड़े मुत्तकी हो सन। थोड़िया जिंदगी दराज हो, एक होंगी है मलकीयत, एक या दो मिनट, एक होंगी है मलकीयत, बई होंगी है विरासत। मलकीयत वो चीज़ होंगी है जड़ी शय बंदा रुपए पैसे नाल खरीदे। तवज्जो, जड़ी शय बंदा रुपए पैसे नाल खरीदे वो बंदे दी मलकीयत होंगी है। विरासत वो होंगी है जड़ी रुपए पैसे नाल ना खरीदे, किदाइयों मिले। जन्नत मिलनी है विरासत च, सांकू जो विरासत च मिलनी है। एदा मतलब है पक हो गया है किसे दी मलकियत है तां सन विरासत च में। जन्नत विरासत मिलनी माशर का नहीं हो सी। कुछ बंदे नबियों के सुल्तान को वैसन, सोना नबी साकू जन्नत गिना दे। तवज्जो, सोना नबी साकू जन्नत गिना दे। नबियों का सुल्तान मुस्करा के इन्हों के पास वेख के आखसी जन्नत मिलनी है विरासत। आखिरी बंदे ताई तवज्जो, नबियों का सुल्तान मुस्करा के फरमेसी जन्नत मिलनी है विरासत। तुसी नो जड़े आ जाओ, नबियां दा विरसा कोई नहीं होंदा। जन्नत मिलनी है विरासत। अमीर अल मोमिनीन मेरे मौला अली अलैहि सलाम नू अल्लाह बनाया। अली दुनिया दे वोटर नाल अमीर अल मोमिनीन नहीं बनया, अल्लाह अमीर अल मोमिनीन बनाया, इमाम अल मुत्तकीन बनाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत अमीर अल मोमिनीन बनाया है। उतनी देर ताई कोई मोमिन बन नहीं संगदा जाए ताई अली ना अमीर अल मोमिनीन न मने। जन्नत वैसन ना बाद च, पहले मोमिन बन सन फिर मुत्तकी बन सन ता जन्नत च वैसन। उतनी देर तक मैं गुजारिश की थी, कोई मोमिन बन नहीं सकता जै तई अली अमीर अल मोमिनीन नहीं मनना। मैं दसना चाहना मोमिन कौन होंदा है, मुत्तकी कौन होंदा है। अली अमीर अल मोमिनीन ने, इमाम अल मुत्तकी ने, अमीर अल मोमिनीन ने, इमाम अल मुत्तकी ने। मोमिन कौन होंदा है, मुत्तकी कौन होंदा है? मोमिन वो होंदा है जेड़ा अली नाल प्यार करे, मुत्तकी वो होंदा है जिस नाल अली प्यार करे। अमर अब्बास जी किसे सादिक आले मोहम्मद तो पूछा, मौला तकवा क्या है? मौला तकवा क्या है? सरकार फरमेंदे जदो समझ आ जावे जो 14 समझ च नहीं आंदे।
तकवा क्या है? मेरे मौला फरमाया है जदों अकल एक कम कर जाए जो 14 अकल च नहीं आती। अमीर अल-मोमिनीन इमाम अल-मुत्तकीन अली घर दे दरवाजे ते आया है, हसनैन दी मां मुसल्ले ते बह के आदी पई है, बाबा मैं सुनया है तेरे जनाजे च कुल 9 बंदे आए। बाबा मैं सुनया है तेरे जनाजे च कुल 9 बंदे आए। मैं आदा पाक सरकार खत्मी मरतबत दी मखदूमा धी को मुसलमान होर कोई दुख न देवेना, आ जड़े बजुर्ग चेहरे मेरे सामने होर कोई दुख न देवेना, ए दुख थोड़ा हा बाबा नबियां दा सुल्तान जनाजे च बंदे सिर्फ 9। अल्लाह दर्जात बुलंद करे कारी जान मोहम्मद। कुछ बजुर्ग मेरे सामने हो जिन्हें सुने है, तकरीबन जेडे बजुर्ग चेहरे ने सारे सुने है, जेडे जवान चेहरे ने कई सुने है कई नहीं सुने, वो एक गल कर दिया है, वो आ दिया है गरीब तू गरीब धी होवे ना ते उसका बाबा जहान छोड़ बंजे, बाबा ही गरीब तू गरीब होवे, धी बहन करे ते आ दिए हाय ओ मेरा सुल्तान बाबा। फितरत धी बहन करके रोवे वो आदि हाय ओ मेरा सुल्तान बाबा, ते जिदा बाबा नबिया दा नबी हा अल्लामा, इस तो वड्डा ते होर मसाई भी कोई नहीं। अली दरवाजे तू दाखिल हो लेकिन मेरी सैन तहजीम वास्ते उठन लगी है, अली दियाँ अखी वसियां, हसनैन दी माँ ताजीमा दे वक्त गुजर गए, उजड़न दा वक्त आ गया है, उजड़न दा मौसम आ गया है, क्यों या अली वैन करके अली आखे मुसलमान आ दिन बतूल आप दरबार आवे, दिल दुखे माफी देवे आए, उजड़न दा वक्त आ गया है मुसलमान आ दिन बतूल आप दरबार आवे, इंजे हाथ जुड़ते गए ते रो क्या दिए या अली तुसा तो जान दे हो मेरा पर्दा हज दे तवाफ दी अहमियत रख दे, या अली पहले एक बार गई आएं अगो बाबा हा पिछु तुसा आवे, सजो हसना खबियो हुसैना जिन्हां दे पास गई आएं वो मेरी बानी दे पोतर दी उम्मत आई। सन जांदियां वेख के एक बंदे ने आख्या ने उच्ची जात चढ़ के वेख नबी नाल चोखा काफला पिया आंदा है, इस उच्ची जात चढ़ के दिठा दुनिया के किसे दुख च न रोवें, फरमेंदे ने मेरे परदे ते निगाह पई आ इस भज के पिछे वल गया, जा के पादरी नू आख्या इस पटका लहा के गल च पा, अंजील सर ते रख के माफी मांग नाल दी पईआ अल्लामान अल्लामान, अंजील सर ते रख के माफी मांग नाल दी पईआ दी इस अल्लामान। या अली साढ़े पहुंचण की देर आई, हाथ जोड़ के आख्या ने तू ही सच्चा है तेरा दीन ही सच्चा है, माफी मंगदे आए जजिया देंदे आए मिन्नत ला धी ते पुत्रां तो पुछ दे, इत्थे आंदियां ते खड़दियां थक तो नहीं पए अल्लामान, बिल्कुल वैण दे करीब आए इत्थे आंदियां ते खड़दियां थक तो नहीं पए, ये गल सुन के उच्चा रुन्ना है अली, या अली एडा उच्चा क्यों पे रोंदे हो? अली रो के फरमेंदे ने हसनैन दी माँ आज अगर तय हक ना मंगया आमन आलियां निसलां दी हक मारिया वैसी जितनिया धियां उस ना आमन आलियां नसलां च उन्हां दा हक मारिया वैसी, हाथ जोड़ के आदि पई है जे जरूर वजना है ते कंबर नू दरवाजे ते सडो, कंबर दरवाजे ते आया है त
ताक ते मत्था रख के आदा पे आए मखदूमा सैन हुक्म फरमा मेरी सैन भी फरमे दिए कमर बिरा मदीने दी हर गली च वंजे हर दरवाजे ते वंजे कुंडा खड़का के आखे मोहम्मद दी हकली ते दुखी दी पया दिए जिनन मेरे बापे दे टुरन दा दर्द अपने परदादार मेरी हवेली बे अल्लामान अल्लामान अपने परदादार मेरी हवेली भेजो मदीने दी ढेर सारी आबादी आई कुल 70 मस्तूरा टुर जुलियां दरवाजे तत्हीर अबूर करे नियायन सर दे पुरखे लाके जमीन ते रख दिया यान अदब दे कदम चुम के आ दिया इन क्या साचे ते दरबार वजना आलिया फरमाए साचे आदियन सकु क्यों सड़ाए मेरी सहन फरमे दिए दुआने सवासे सड़ाए मैं बतूला ओ मुसलमान मात कुर्सी ते बह के आखे केत खड़ी है मोहम्मद दीदी अल्लामान अल्लामान दुख होवे ते सजन याद आने न फिराते आ कोई ना उम्मे ऐमन दे मोड़े ते हाथ रखे करबला दे गरीब दा मत्था चुम के आ दिए चोल बेलाल माँ दी सदाकत दी गवाई दे सामने बाबे दी कबर आई कबर ते खाड़ नहीं संगी जान पई कबर नु आना ला के आ दिए बाबा दुआ मंगे दिया हक मंगल पईव अल्लामान अल्लामान कबर चुवेड़ा आए बाबा दुआ करे दई शाला विरसा मिल पवी मैं नहीं जाऊंदा दरबारे च एक घंटा दो घंटे या त्रै घंटे खड़ी है मेरा अल्लाह गवाह है जदा दरबार आई आई सर दे वाल काले आए हो जदा वलिए सर दे वाल सफेद हो गए कमर नून वांगू झुक गई जिना त्रै डी पहले आख्या हसबो ना किताब अल्लामान जिना त्रै डी पहले आख्या हसबो ना किताब अल्ला आज पया दिन कोई बाबे दा लिखया आई तविखा औखी तहरीर कढ़ के दिती है पहली कुर्सी आले पड़ी है दूजी कुर्सी आए कुड़ती है दूजी कुर्सी आए पड़ी है तरीजी कुर्सी आए कुड़ती है बाबे दा लिखया आया मस्याद च फिर दा वधाए दी चुप करके दे दी एक कुर्सी आले बंदे तारीर घिती है मुक गई मेरी नौकरी पहले दो टुकड़े बात चार टुकड़े बात कई टुकड़े करके जमीन ते सटी है हुसैन इमाम रवायत करें दाए मेरी माँ एक टुकड़ा चैंदी आई चुम दी आई अखी नाल ला के चादर ते रख दी आई हो जदा सारे टुकड़े चवी गए मेरा मत्था जो क्या दिया हुसैन गौर नाल वेख लवे हो लाशाए चवी दिया मस्जिद में जब खड़ी है रिसालत किया करो सवाल करने सिखा दे।